अगर आपकी गाड़ी में माइलेज का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसके लिए बस G3 डालिए आपके ये फ्यूल पंप में, फ्यूल टैंक के अंदर, और आपका माइलेज बिल्कुल डबल हो जाएगा। ऑलमोस्ट 30% इंक्रीज तो हो जाएगा मिनिमम। ये क्या करता है, आपकी गाड़ी के अंदर जो भी कार्बन हाइड्रोकार्बन आइटम्स हैं उन सबको बर्न करता है। तो ये हम लोग डाल दिए। इसके अंदर जो भी अनबर्न्ड एथेनॉल होता है वो सारा जल जाता है और गाड़ी का माइलेज बिल्कुल अच्छे तरह से बढ़ाता है। अगर आपकी गाड़ी में माइलेज का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसके लिए बस G3 डालिए आपके